Good morning, students. Today we are going to study the topic animals, their features, and their homes. Animals which live on land are called as land animals. Animals जो ज़मीन पर रहते हैं लैंड पर, इसीलिए उनका नाम पड़ा है लैंड एनिमल्स. फॉर एग्जाम्पल्स डॉग, काव, गोट, कैट, लायन, टाइगर etc. Animals which live in water are called as aquatic animals. Animals जो पानी के अंदर रहते हैं उन्हें हम aquatic animals कहते हैं. ठीक, उनका एक नेम है, टर्म यूज़ करते हैं aquatic animals like fish, starfish, octopus, crocodile, whale, etc. Frogs live on land as well as in water. Frogs पानी में भी रहते हैं और ज़मीन पे भी रहते हैं. आप सब ने फ्रॉग्स देखे होंगे ना रेनी सीज़न में. तो फ्रॉग्स जो हैं वो पानी में भी रहते हैं और ज़मीन पे भी रहते हैं. उनके लिए एक टर्म यूज़ करते हैं हम एम्फीबियंस. फ्रॉग्स आर कॉल्ड एज एम्फीबियंस क्योंकि वो पानी और ज़मीन दोनों पे रहते हैं. ठीक, इसके बाद आपको एक मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन दिया हुआ है जिसमें एनिमल्स के नेम एक साइड दिए हुए हैं और दूसरी साइड उनके घरों के नाम है, होम्स के. आपको करेक्ट एनिमल को उसके होम से मैच करना है. एक्सप्लेन मैं कर दे रही हूँ. रैबिट डेन, बरो, स्टेबल, कैनल, ट्री या शेड किस में रहता है? रैबिट एक होल बना के ज़मीन में रहता है, उसे हम कहते हैं बरो. रैबिट लिव्स इन बरो. हॉर्स स्टेज इन स्टेबल, अस्टबल हिंदी में कहते हैं. डॉग स्टेज इन कैनल. डॉग के लिए एक छोटा सा डॉग हाउस बनाते हैं लोग, उसको कैनल कहते हैं. लायन स्टेज इन डेन. सबको पता है कि शेर जो है अपनी गुफा में रहता है. काव स्टेज इन शेड. काव के लिए शेड बनाया जाता है जहाँ पर काउस को रखा जाता है. एंड मंकीज स्टेज ऑन ट्री. ओके, फिर ये आपको मैच द फॉलोइंग अपने आप से कंप्लीट करने हैं, लाइन्स से मैच करना है एंड साइड्स में यहाँ पर इनके नंबर्स भी लिखने हैं. ठीक है, थैंक यू.